ब्लड टेस्ट रिपोर्ट लेकर गई कि सर इसमें रिपोर्ट में क्या है, बच्चे क्यों आराम नहीं लग रहा, क्या है इसमें। हमको बता सकता नहीं तो हम और कहीं ले जाएंगे, आपके पास आराम नहीं लग रहा। तो फिर उसने सर कुछ नहीं बताया, उसने बोले गुर्दे में हल्की। सर चंचलेश को कुछ नहीं हुआ था। चंचलेश को 16 तारीख को बुखार आई थी। 15 तारीख को अच्छे स्कूल गया, स्कूल से भी आया 5 बजे। मगर हम सरकारी हॉस्पिटल में ना ले जाकर जैन श्रीवास्तव सर पास गए थे कि हमारा बेटा जल्दी से ठीक हो जाएगा। तुरंत उसकी फाइल जो देखी जैन श्रीवास्तव सर ने, तो उन्होंने बताया कि आपके बेटे की किडनी काम नहीं कर पा रही है और आपका बच्चा बहुत सीरियस है, जल्द से जल्द आपको नागपुर ले जाना होगा। तो उन्होंने सर एड्रेस दिया हमको वहाँ नागपुर का कलश हॉस्पिटल का। कलश हॉस्पिटल में पहुँचे, सर एडमिट तो किए उसको, बाटल भी लगी, इंजेक्शन लगी उसको, मगर चंचलेश को आराम नहीं मिला था। हम यहाँ परासिया के यदुवंशी परिवार में हैं। चंचलेश जो है बहुत थोड़ी देर के बुखार में जैसे ही परिवार के लोग चिकित्सक के पास, डॉक्टर के पास चंचलेश को लेके गए और चंचलेश को दवाइयाँ दी गई, उसके बाद कहीं ना कहीं चंचलेश की तबीयत बिगड़ी। वही कफ सिरप जिसकी चर्चा है, जहरीला कफ सिरप, उसको दिया गया और उसके बाद लगातार उसकी तबीयत बिगड़ती गई। हम चंचलेश के परिवार में यहाँ उसकी दादी है, मम्मी है, पिताजी हैं। ये इन्होंने अपना इकलौता बेटा खोया है। कहीं ना कहीं ये कुलदीपक था इस परिवार का जिसको इन्होंने खोया है। इनकी माँ बताते बताते भावुक हो जाती है चंचलेश की बातों को। बहुत ही टैलेंटेड था, 7 वर्ष का चंचलेश था, कक्षा दूसरी का स्टूडेंट था और वो जो माँ हैं वो चंचलेश की याद करते करते कहीं ना कहीं भावुक हो जाती है। हम उनकी माँ से ही बात करेंगे। चंचलेश जो था बहुत ही ज़्यादा होनहार था, बहुत ही पढ़ने लिखने में अच्छा था। क्या हुआ था चंचलेश को? सर चंचलेश को कुछ नहीं हुआ था। चंचलेश को 16 तारीख को बुखार आई थी। 15 तारीख को अच्छे स्कूल गया, स्कूल से भी आया 5 बजे। तो शाम को खाना भी ठीक खाया उसने। फिर आधी रात से यानी कि 1-2 बजे रात से उसको फीवर आ गया था हल्का सा। तो सुबह भी उसने चाय पिया, अच्छा खेला, फिर यानी बुखार आ गई तो तुरंत ही हमने इलाज करवाने के लिए ले जा लिए थे प्रवीण सोनी पास। तो इलाज तो उसने किया, मगर 2 सिरप दिया था, टॉलवेट यानी कि टॉलवेट आई थी उसकी 2, तो उसको तो खिलाया नहीं जब तक चंचलेश ठीक था। बुखार तो थी उसको, इंजेक्शन नहीं लगी थी उस दिन। और फिर मैंने बोली थी सर उसको कि ब्लड टेस्ट करवा दो, चंचलेश को अचानक कैसे बुखार आ गई करके। तो उन्होंने ब्लड टेस्ट भी किया और उसकी बाथरूम भी चेक हुई, तो उसमें सर नॉर्मल निकला, कुछ नहीं निकला था। 16 तारीख को जो चेकअप हुआ था, हल्का सा बोले टाइफाइड का लक्षण है, बोले है नहीं है मगर है लक्षण बोले। तो उस दिन हमने इलाज करवा कर तो आ गए सर उसका। फिर तुरंत शाम को जो उसको जैसे दवाई देना शुरू करा, उसको आराम नहीं लगा चंचलेश को, बाकी तबीयत बिगड़ती गई। तो 17 को उसको आने की दवाई आई थी 4 टाइम की, 4-4 ml की। तो चारों टाइम उसको बराबर दवाई दिए जा रहे थे, पर उसको आराम नहीं लगा। और 18 तारीख को ही रात में चंचलेश और ज़्यादा हो गया, पेट में दर्द, उल्टियाँ, पानी पिला तो पानी भी नहीं पीना, कुछ जैसे कुछ पिला रहे थे वैसे ही बाहर आ जा रहा था उसको। तो फिर उसने 5 दिन बाद बुलाया था सर। हमने 5 दिन बाद ना बुलाकर हमें 3 दिन बाद ही चंचलेश को ले जा लिए वापस कि क्यों आराम नहीं लगा इसको। तो फिर सर जो 19 तारीख को सुबह 7 बजे ही हम वहीं हॉस्पिटल पहुंच गए प्रवीण सोनी के पास में। तो उसने बोले कि भर्ती कर दो यहाँ पर। तो हमने भर्ती तो किया उसको चंचलेश को 7 बजे, और उसका ट्रीटमेंट 8 बजे से हुआ था। 8 बजे उन्होंने एक बॉटल लगाई चंचलेश को और बॉटल में 2 इंजेक्शन भी डली थी। वो बॉटल ख़त्म हुई 10-11 बजे बीच में। जो ब्लड टेस्ट हुआ था उसकी रिपोर्ट 12 बजे आई थी। तो रिपोर्ट आने में टाइम थी। फिर उसने बोला, हमने बोले चंचलेश को आराम नहीं लग रहा, तो बोले एक इंजेक्शन लिख रहा हूँ, इंजेक्शन लाओ, मैं इंजेक्शन लगवाता हूँ। तो हमने तुरंत ही इंजेक्शन लाया सर। उसने इंजेक्शन लिखा था जो 22 रुपये की आई थी, पीली थी हल्की सी। जैसे ही चंचलेश को वो इंजेक्शन लगाया सर, वैसे ही मेरे चंचलेश को चक्कर आ गया। तो उन्होंने बोला मम्मा बहुत दाने की अच्छा नहीं लग रहा, चक्कर आ गया मेरे को। तो हम तुरंत डॉक्टर पास गए दोबारा कि बच्चे को चक्कर आ गया, आपने कैसे इंजेक्शन लगाया। तो बोले बच्चा तो बच्चा मगर आप लोग ज़्यादा हो गए, बोले चिंग दिया सर, फाइल फेंक दिया हमारी। तो फिर रिपोर्ट आई तो हमने रिपोर्ट दिखाई कि रिपोर्ट में क्या हमको बता दो बच्चा ऐसा क्यों हो रहा, हमारा जो इलाज करवाने के बाद भी आराम नहीं हो रहा उसको। तो बोले हल्की सी सूजन है गुर्दे में, बाकी कुछ नहीं है। बोले सर कुछ नहीं बताया उसने हमको 2 इलाज करवाने के बाद में। तो फिर सर हमने बोले यहाँ आराम नहीं लग रहा है। 12 बज गए सर, 7 बजे जो एडमिट किए थे 12-1 बज गए थे। फिर 4 बजे हमने वहाँ से रिफाइड ले लिया कि कहीं और दिखाएंगे तो हमारा बेटा ठीक हो जाएगा जल्दबाजी में।
तो बोले ठीक है, बोले ले जाओ, बोले आपका चंचलेश को जहाँ ले जाना चाहता है अच्छा बड़ा डॉक्टर को दिखाना, बोले चेंकर सर गुस्से से बोल दिया उसने। तो हमने बोले सर ठीक है, हमारे बेटे को हम तो ले जाएंगे, यहाँ आराम नहीं लग रहा। तो फिर सर उसने सरकारी हॉस्पिटल का दिया था हमको, मगर हम सरकारी हॉस्पिटल में ना ले जाकर जैन श्रीवास्तव सर पास गए थे कि हमारा बेटा जल्दी से ठीक हो जाएगा। तो हमने वहाँ गए तो तुरंत उसकी फाइल जो देखी जैन श्रीवास्तव सर ने, तो उन्होंने बताया कि आपके बेटे की किडनी काम नहीं कर पा रही है, बाथरूम भी नहीं बन पा रही, इसलिए बाथरूम नहीं हो रही है, और आपका बच्चा बहुत सीरियस है, जल्द से जल्द आपको नागपुर ले जाना होगा। तो उन्होंने सर एड्रेस दिया हमको वहाँ नागपुर का कलश हॉस्पिटल का। तो हमने सर 7 बजे वहीं से निकल गए छिंदवाड़ा से, पैसे की सब व्यवस्था की इधर उधर से, आने की 4 बजे निकले तो पैसे में टाइम लग गया सर इधर उधर की व्यवस्था बनाने में। तो फिर 7 बजे निकले तो सर 11 बजे हम नागपुर पहुँच गए कलश हॉस्पिटल में। कलश हॉस्पिटल में पहुँचे सर एडमिट तो किए उसको, बाटल भी लगी, इंजेक्शन लगी उसको, मगर चंचलेश को आराम नहीं मिला था। चंचलेश जो है वो कब शांत हुआ वहाँ पर? चंचलेश जो कलश हॉस्पिटल में एक नाइट एक दिन रहे सर 20 तारीख तक, और 20 तारीख को मेडिकल कॉलेज में आ गए थे, वहाँ ट्रीटमेंट लगातार हुआ। और 24 तारीख को उसकी वो भी भाई डिलीसिंग खून की जो 26 तारीख को होने वाली थी, 3 होने वाली थी, तो वो नहीं हो पाई। फिर आने 26 तारीख को शाम को ही शांत हो गया चंचलेश। माँ जो है बहुत भावुक है और पिता मजदूरी करते हैं चंचलेश के। चंचलेश पढ़ने में बहुत तेज था। बहुत तेज था, हाँ जी। और चंचलेश यहाँ पर खेलने कूदने को लेकर भी बहुत यानी तेज था, बहुत ही होनहार बालक था। हाँ जी, बहुत होनहार था, खेलने में बहुत तेज था। चंचलेश की दादी है, बात करते करते वो भी नम हो जाती हैं। चंचलेश की याद आती है तो भावुक हो जाती हैं। कहीं ना कहीं ये माँ और दादी जो है बात करने की करते करते भावुक हो रही हैं। दवा जो है कहीं ना कहीं जहर बनी है और उसी की दवाई से हुआ। दवाई ने ही चंचलेश को असमय अपने परिजनों से छीना है और माता पिता दादी भावुक हैं। ये गायगोहाल गांव है परासिया का, जहां चंचलेश रहता था और जो कफ की दवा है वो जहर बनी और असमय उसको जाना पड़ा। अजय द्विवेदी, IBC 24, परासिया।